सड़कों पर दौड़ते ट्रकों के पीछे ये हॉर्न ओके प्लीज तो आपने भी देखा होगा, पर कभी सोचा है ये ओके आखिर क्यों लिखा जाता है? दूसरे विश्व युद्ध में डीजल की कमी के कारण ट्रकों में केरोसिन डाला जाने लगा, जो जल्दी आग पकड़ता था। इसलिए ट्रक पर लिखा जाता था ऑन केरोसिन। वक्त के साथ ये चेतावनी ऑन केरोसिनी से बस ओके रह गई और बन गया भारतीय ट्रकों का स्टाइलिश सिग्नेचर। ऐसे और मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करना।